नंबर के धोखेबाज है मेरे भाई, बचपन से धोखा दे रहे हैं हमें। पहले ये स्कूल में ईवीएस पढ़ाते थे, फिर ईवीएस की चिट्ठी फाड़ दी लोगों ने, साइंस बना दिया ईवीएस को। अरे क्यों? फिर इन्होंने साइंस को पकड़ा, उसको भी पकड़ के फेल दिया, तीन टुकड़े कर दिए उसके, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो। अरे क्यों? फिर साइंस में मैथ घुसा दी, नंबर घुसा दिए, फॉर्मूले घुसा दिए, कच्चा मार दिया हमारा। अरे क्या है ये सब? साइंस पढ़ूं या मैथ पढ़ूं? थ्योरी याद करूं या फॉर्मूला? क्या करूं मैं? मैथ में पहले नंबर होते थे, टेबल होते थे, 2 1 2 2 2 तक। फिर इन्होंने मैथ में ABCD XYZ घुसा दिया, भगास बना दिया पूरे मैथ को, बर्बाद कर दिया मुझे, नरक बना दी मेरी जिंदगी। पता नहीं क्या क्या घुसा दिया, ट्रिग्नोमेट्री, अलजेब्रा, अल्फा बीटा पाई लफड़ा। अरे अब ये लफड़ा क्या होता है? मैथ में साइंस घुसा दी, साइंस में मैथ घुसा दिया। अरे झंडा